जय श्री राम दोस्तों। हमारे YouTube चैनल मेडिसिन इन्फॉर्मेशन में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं विक्स वेपोरब एक्स्ट्रा स्ट्रॉन्ग के बारे में। आपने विक्स वेपोरब को यूज़ किया होगा, बेबी वेपोरब को यूज़ किया होगा, लेकिन कंपनी ने अभी विक्स का एक न्यू ब्रांड लॉन्च किया है जिसका नाम विक्स वेपोरब एक्स्ट्रा स्ट्रॉन्ग है। ये 25 ml का है दोस्तों। ये बड़ा वाला 25 ml की पैकिंग में है और मात्र इसका मात्र 99 MRP है। और ये 10 ml का है छोटा वाला, इसका 49 MRP है। विक्स वेपोरब एक्स्ट्रा स्ट्रॉन्ग को पुदीना, नीलगिरी, कपूर और अजवाइन के मिश्रण से बनाया गया है। विक्स वेपोरब को ये सभी आयुर्वेदिक ऑप्शन है दोस्तों, जिसका उपयोग भारतवर्ष में सालों से हो रहा है और ये सर्दी, खांसी और सर दर्द में काम करते हैं। ये इन सब से जल्दी ही छुटकारा दिला देते हैं। विक्स वेपोरब एक्स्ट्रा स्ट्रॉन्ग सर्दी, खांसी और सर दर्द और बदन दर्द में बहुत ही प्रभावकारी है दोस्तों। इसका उपयोग मैं बता देता हूँ। इसका उपयोग 6 साल से अधिक की उम्र के लिए है। 6 साल से नीचे के बच्चों के लिए इसका उपयोग नहीं है। इसका उपयोग गर्भवती एवं स्तनपान करने वाली महिला अपने डॉक्टर के संपर्क से ही इसका यूज करे। इसको लगाने के तरीके आपको बता देता हूँ दोस्तों। इसको बाहरी सतह पर लगाना है, नाक के अंदर नहीं लगाना है। नाक की बाहरी सतह पर लगाना है। सर दर्द हो रहा है तो सर पर लगाना है और गले पर लगाना है, सीने पर लगाना है। ये बहुत ही अच्छा है दोस्तों, आपको जल्द से जल्द छुटकारा दिलाता है सर्दी, खांसी और सर दर्द में। बहुत ही अच्छा है ये। काउथ कोल्ड एंड हेडेक के लिए ये बना गया है। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। हमारे YouTube चैनल मेडिसिन इन्फॉर्मेशन को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। जय हिंद।